के हमर बाबा ने चढ़ चढ़ ऊपर के आ मैं भी चढ़ गई छन। हर हर महादेव। हेलो एवरीवन, जय जगन्नाथ, जय मां समले एंड मोस्ट वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज जो छु आमे चूरा पहाड़ रे काना हो जे बोलबम तिया सब वीडियो रे कंटिन्यू देखाबी। तो चलो आगे आगे वीडियो कंटिन्यू देखो। बाबा का नाम धीरे धीरे। तो फाइनली आमे पहुंची जाइछू फरंग। फाइनली पाखापाखी पले आसछू आमे। देखे दो तुम के रास्ता। तो फाइनली जिन जगह के आसबार थिला आमे पहुंची जाइछू एबे। आ इयाडे अच्छे जंगल ऊपर के जिमु आमे आ पानी आनमु जंगल ऊपर नु आ इयाडे अच्छे मंदिर देखि पारुथिबो। इयाडे मु पुड़िया कोचे देखि पारु। आगे आगे वीडियो के देखो मैं देखौ छ। इधर शिव मंदिर देखि पारुथिबो आउ इटा देखि पारुथिबो स्विमिंग पूल। देखि पारुथिबो जंगलटा पूरा केनता दिसु छे। ऊपर के चढ़मु हमें ये ऊपर के जमा में इटा देखि पारुथिबो इटा हमर गाँ रास्ता प्लेयर आछे बाइक ने। महादेव प्रति भक्ति आज आछे हमर पच जनता भी हो। देखबो हेले यूट्यूब पे वर्तमान आम इटा पहाड़ चढ़वाटा स्टार्ट कर दीचु। आगे आगे वीडियो के कंटिन्यू देख। शिवरात्रि बेले जगह पूरा बेसी भीड़। तो हमार भक्त मैंने देखी पार्थिव आगे आगे गड़ी चलुच ऊपर के आरु तराड़े भी अच्छत। इटा कदरिया बाबा देखी पार्थिव। पहाड़ रो पूरा पले आसचु आमे पाखापाखी मजा आ ऊपर के अच्छे देखी पारथो। मोके गोटे लोग काटता ए जिंदा है ऊपर के जगह आ इटा हमर बाबा माने फोटो काटी हो जत। हे पोल बाटे आती मोके गोटे लोग काटता ऊपर के चढ़ी चढ़ी केनता लागुचे। मोके गोटे बाबा काटो। तो आगे आगे आर आके जीवार अच्छे बहुत दूर अच्छे ता। तो चलो जीवा वीडियो के कंटिन्यू देखो। तो चगु चगु इटा देखो गोड़े ने काटा खुबला ना काटा खुबला देखी पारुथिबो जगह मनती शिवरात्रि बेले पेन बिकसत 20 टका गोटे ग्लास लिंबू महादेव देखी पारुथिबो से पत्थर ऊपर के जीवार अच्छे हमें आर आगे अच्छे ता इटा आगे आगे जो आसो आके आसो बहुत सतर्क ने जीवार पड़े कहीं बोले कि कांच भी अच्छे याडे गोटे कांच मारला ना बोल। और बेटा देखी पारुथिबो पूरा जंगल आसो आसो आके आसो पूरा जंगल ही जंगल अच्छे। आगे कंटिन्यू करो। जगह इधर की जगह आसो आसो ए मत करे
फाइनाली पहुंची हमें कुदला धरन वाटरफॉल देखि पार छी बहुत सुंदर मजा आछे तो मजा उठा मजे ना हिंदी दिन आसबा बोले तार मजा उठे पारमु आ शिवरात्रि बेले बेसी भीड़ हर हर महादेव फोटो कार फोटो एटा मजा उठे छ वाटरफॉल रो देखि पार थिबो पूरा बहुत खुशी ने मजा उठे छ हर हर महादेव हमारी बिचरा देखो फोटोग्राफर बने दीचा तो ये पूजा करा है देखी पार्थिव आर ऊपरे पूरा खतरनाक सीन अच्छे देखी पार्थिव इे पूरा पहाड़ पत्थर ऊपर पत्थर पूरा पानी पड़ी पड़ी पूरा बिचल ही दीजिए पूरा जेन भी चकब बेले पूरा धीरे चकब पूरा पड़ले मुड़ खान फाटी जावा तो फाटी जावा गोड़ हाथ भी भांगी जावा और इे मंदिर अच्छे पूजा करा इे शिवरात्रि बेले बेसी भीड़ हेसी एना के अच्छन हर हर महादेव देखी पार्थिव इे तो केनता कर्पण ने पूजा करा होची देखी पार्थिव वर्षा दिन एने के नहीं रहन शिवरात्रि बेले जेन आसी पार्ब बोले देखी पार्ब आगे आगे देखु इे पूरा खतरनाक अच्छे देखी पार्थिव पूरा गुंफा अंधार अच्छे हमारे बाबा मैंने चढ़ ऊपर के आउ मुई भी चढ़ भी अरे आड़े अच्छे आड़े सियाड़े अच्छे वाटरफॉल इटा बाबा मैंने चढ़ी ऊपर के देखो भगवान तो पूजा के बाद मना करा फोटो फोटो बेले सब नजर फोटो यूट्यूब पे अधिक आवा सुंदर ये बेटा दिया ऑटो का यानो फोटो दिखी थी बेले सुंदर पूरा मन खुश और तमा ये बेटा गीत सुंदर उनका बात आती बोल এটা बोल नहीं आती बोल तो ई जगह देखि पार थियो शिवरात्रि बेले बहुत भीड़ सी हेलो बाबा बोली खा पिया करो आराम से पैन फोनार पर झिटेरा पतियार पीपर पता कहे जा खा पिया ऐस करो इटा कर दियो आर करके तन उठाबो बोल तार काछ छे बता मन तो मैं वाटरफॉल पाखे जाकर देखो छे डेंजर जगह इटा सरली जीवार चांस अच्छे धीरे धीरे आस्ते आस्ते कले कले आसुचन माड़ी आसुचन हमार बाबा मैंने भोले बाबा मैंने ताकर भक्त मैंने भोले बाबार लीला लगी समस्ते बाबा मैंने इटा अच्छन भक्त गोटे आगे आगे आसिक पानी पुणा छीना छुनी करुछन ना तो इे केनता शुद्ध पानी अच्छे देखी पार्थिव ऊपर पूरा पड़ुचे वाटरफॉल गदला झरन बम बम भोले हर हर महादेव ऊपरे छिंगन है बुढ़ा लेकिन हवा ना हो
ଘରେ ପୂଜା କରିବାକୁ ନା ହେଲେ ବି ସେଗୁলো ତାଙ୍କର ମନସା ପୂର୍ଣ୍ଣ କର ଭକ୍ତଙ୍କ ମନସା ପୂର୍ଣ୍ଣ କର ରୋଗ ବ୍ୟାଧି ଖଣ୍ଡକ ନରଦୋଷ ପରେ ସେବନ କର ମାଦର ଆମେ ମନ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହବଲ ଓଁ ନମଃ ଶିବାୟ ହେ ପରମେଶ୍ୱର फाइनाली आम बाहरी जीचु पानी उठे करी आउ बाबा मैंने अच्छा दिन के सब देखी पार्थिव हर हर महादेव हर हर महादेव बम बम भोले पार्थिव आम इटा पाखापाखि आमर गाँ पाखापाखि पहुँची जमु आउ अच्छे केते किलोमीटर हबारे 15 पाख पाख हवा आउ चली चली आसबाटा मुझे देखे नहीं पार्ली क्या देखी बोले वर्षा पाखापाखि इटा बहुत दूर पलि आसना आम 1 बजे बाहरी कर 4:30 ही गलान तो आगे आगे जीवार अच्छे बहुत दूर आमके तो काଣା कहब गोड़ पूरा रसी जाइए देख पारुथिव दृश्य चलवार दृश्य आगे आगे कांता चल बाबा नहीं दिस बार जगले दवा हां चालू था चालू कितना तमे सोस लागु छी बोलते लगे खूब देर छानिया लगनी बाबा ने केनता लागु छे केनता लागवा दर्शक बंधु माने भल लागु छे बोल बम जीवा चाली आस बड़ा केनता लागु छे हो चालवाटा टिके कष्ट नहीं गले भगवान के केनता देखबो चलवाटा किने भारी कष्ट लागु छे बोल बम दिल से बोलो बोल बम हर हर महादेव हर हर महादेव इरा देखि पारुथिबो केनता केनता हिजु छे लाल लाल थर ले गोड़ हाथ माने दल दल थर हिजु छे ना के चाली चाली पूरा सुविधा ही जोजे घोड़ा पूरा टूटी गला ना बाबार कृपार आम चली पार चली चली आसवाटा वीडियो आगे बन नहीं पारी क्या बोले कि बहुत अंधार ही गला आमर गाँ के आसवा के आम मंदिर के पले आसलु एटा पानी ढालवा लगी हर महादेव हर हर महादेव चालू करो गला शॉर्ट कर दे लेकिन हर हर महादेव हेलो एवरीवन तो फाइनली आम पेन ढाली पूजा करी घर के जाऊँ बाटे
तो पानी पुना रो कैसा लाके हमके मिली गला भोग तो हम खोजो में भोग सती बेले जिमा घर के पर तो वीडियो कंटिन्यू देखो आज वीडियोटा एतकी थिला जेनटा कि आमे जिथेनो गोदला झरन टू लिटीगुड़ा हमर गाँ पानी ढारी सारनु आ सब जो चौना देख पारथिबो तो जे भी मोर चैनल रे नुआ देखु प्लीज सब्सक्राइब करो और लाइक करो तो आज भी शेयर सब्सक्राइब करबा के पूरा दबे कर करो तो एतकी एका कहबे आरो आगे आगे वीडियो के देखो आ आसबा वीडियो तो आज वीडियोटा एतकी रे अप कर जाए जय जगन्नाथ जय मां समलेन हर हर महादेव।